सर आप बताइए ना मैं क्या करूँ, मैं कार्डियो करूँ या वेट लिफ्टिंग, मुझे ना समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। अच्छा मुझे ये बताओ तुम्हारी ड्रीम फिजिक क्या है? आई मीन तुम्हें कैसी बॉडी अचीव करनी है? मुझे मुझे ना बिल्कुल आपकी जैसी बॉडी बनानी है, बिल्कुल पतला दुबला। मैडम इसको स्लीपर बिल्ड बोलते हैं। हाँ मतलब वही ऐसा ही दुबला पतला। जाओ यहाँ से, बता तो दो। जाओ यहाँ से। सबकी नजर केंद्र सरकार पर है। भाई लोगों जो मैंने देखा क्या तुम्हें दिखाई दिया? मुझे डब्लू दिखी।